से दोस्तों, आज की इस वीडियो में ये कूलर मोटर रिपेयर करके आपको दिखाएंगे और इसमें जो प्रॉब्लम है अगर इसको ठीक नहीं करेंगे तो ये अचानक रुकेगा और ये जल जाएगा तो आपका लंबा पैसा खर्च होगा। तो इसमें जो प्रॉब्लम है यहाँ से आपको टेस्ट करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर पावर कनेक्ट करते हैं। देखें दोस्तों, इसमें काफ़ी तेज़ आवाज़ आ रही है, जिसकी वजह से दिक्कत आ रही है दोस्तों। तो आज इसी को ठीक करेंगे स्टेप बाय स्टेप। अगर आपके कूलर मोटर में ऐसी प्रॉब्लम है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। तो इसको खोलते हैं। पीछे ढक्कन पर ये स्क्रू है, तो इस स्क्रू को यहाँ से खोल लेंगे इस तरह से, और जो ये ढक्कन है यहाँ से आराम से निकालेंगे और निकाल के ऊपर यहाँ पर 4 बोल्ट है दोस्तों, लंबे लंबे। ये 4 बोल्ट को यहाँ से खोलेंगे, तभी हमारा जो प्लेट है नीचे का ऊपर का यहाँ से अलग होगा। तो ये सारे बोल्ट यहाँ से नट बोल्ट को खोल के और यहाँ से अलग कर लेंगे इस तरह से, और खोल के यहाँ पर जो हमारा कनेक्शन है यहाँ से इसको अलग करेंगे, कैपेसिटर वाला और मेन वाला वायर और ये इस लीड से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो हमारा वायर है कंडेंसर का और वायर मेन लीड का कौन कौन किस पे जुड़ा है। तो हमारा जो मेन चीज़ भी यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो कॉमन वाला वायर है, एक वायर हमारा जो लीड से आया है मेन पावर का, ये कॉमन वाला है, तो इसका ध्यान दीजिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो इस कॉमन वाले वायर पर हम यहाँ पर टेप लगा देंगे, ताकि 2 वायर इसमें लाल है एक काला है, तो यहाँ पर कन्फ्यूज़न हो जाएगी। तो यहाँ पर एक टेप लगा देंगे वायर पर, ताकि हमारा ये कॉमन वाला याद रहेगा। ओके, तो इस तरह से आप सावधानी से वायर कनेक्शन को अलग करिएगा और इसी को जोड़िएगा। तो यहाँ से सारे वायर यहाँ से अलग कर लेंगे इस तरह से। ओके, और इस मोटर को यहाँ पर खोलेंगे। तो ये जो हमारा रूटर है ऊपर का, ये सॉफ्ट है, इसको यहाँ पर हथौड़े से इसको यहाँ पर हल्का हल्का मारेंगे तो हमारा जो ढक्कन है इस पर खुलेगा। तो इस पर यह ध्यान से मारिएगा इस तरह से। तो हमारा ये ढक्कन निकल गया और पीछे से यहाँ पर इसका जो रूटर है यहाँ से खींच लेंगे। ओके, तो इसमें जो प्रॉब्लम है, जो दिक्कत है दोस्तों, ये बेयरिंग का है। ये बेयरिंग ऊपर वाली ओके, नीचे वाली में काफ़ी आवाज़ है, देख रहे हैं दोस्तों, खड़खड़ खड़खड़ कर रहा है दोस्तों। तो इस प्लेट से ये बेयरिंग निकालेंगे। तो निकालने के लिए यहाँ पर आपको दिखाते हैं इसकी ट्रिक। यहाँ से एक सॉफ्ट लेना पड़ेगा और यहाँ पर इस तरह लगा के और इसको मारेंगे तो हमारा यहाँ से रूटर अलग होगा और ये जो ऊपर का ढक्कन है यहाँ से अलग हो जाएगा। तो यहाँ से इसको निकाल के दिखाते हैं। तो इस तरह से मारिएगा, तुम्हारा ये रूटर निकल गया, बेयरिंग बॉडी से अलग हो गई। ओके, और इस बेयरिंग को देखते हैं दोस्तों, अगर ये रिपेयर हो जाएगी ठीक, नहीं तो इसको चेंज करेंगे। ओके, तो इसको खोलेंगे। तो खोलने के लिए यहाँ पर ऊपर एक बेयरिंग के ऊपर ढक्कन लगा होता है, और देखेंगे दोस्तों खोल के, ये अंदर का जो रिंग है वो अगर फ्रेश होगी तो बन जाएगी, नहीं तो इसको चेंज करेंगे। तो यहाँ पर इसको खोलने के लिए यहाँ पर इसका जो ढक्कन है यहाँ से इस तरह से हटा लेंगे, और हटा के ये जो हमारी बेयरिंग है इसको देखते हैं। ये बेयरिंग दोस्तों ख़राब हो गई है, ये चेंज करना पड़ेगा। तो इसको निकालेंगे पुलर की मदद से। तो इस तरह से इसको यहाँ से खींच लेंगे बहुत आराम से, और इसी तरीके से आपको ज़्यादा मेहनत करने की नहीं पड़ेगी और ये बेयरिंग आराम से ऊपर आ जाएगी। तो इस तरह फंसा के और इसको ऊपर का जो बोल्ट है बीच वाला, इसको यहाँ से पकड़ के ऐसे घुमाइएगा, काफ़ी टाइट है, ये धीरे धीरे ऊपर आ रही है और इस तरह से ये ऊपर आ जाएगी, अलग हो जाएगी। देख रहे हैं दोस्तों कितनी आसानी से हमारी बेयरिंग बाहर आ गई। क्लियर, ये बेयरिंग ख़राब होगी दोस्तों, ये इसमें चाल भी है और काफ़ी ये दिक्कत करेगी। तो अच्छा है इसकी चेंज कर दें। और जो ऊपर वाली बेयरिंग है दोस्तों, ये ओके है, तो फिर भी यहाँ पर इसको ग्रीस कर देंगे, इसमें कोई चाल नहीं है। तो इसका जो ढक्कन है, कवर है, इसी तरह इसको यहाँ पे निकालेंगे और अलग करके यहाँ पर इसमें ग्रीस से भर देंगे, ताकि खुला है तो कोई दिक्कत ना हो। तो इसको यहाँ पर ग्रीस करके आपको दिखाते हैं। अब खोलिएगा और बेयरिंग ओके हो तो इस तरह से ग्रीस करके क्लियर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हम अच्छी वाली ग्रीस इसमें अच्छी से भर देंगे। जो हमारा दाना है अंदर का छर्रा, इस क्रीम पर बराबर इस तरह से अंदर तक भर दीजिएगा, और भर के ग्रीस को जो ऊपर का कवर है, ढक्कन है, इसको यहाँ पे बैठा लीजिएगा। ओके, हमारी ग्रीस भी बाहर नहीं आएगी और डस्ट वगैरह भी नहीं बाहर आएगा। ओके, बेयरिंग बिल्कुल ओके है। नीचे वाली हमको चेंज करना पड़ेगा, तो इसमें नई बेयरिंग डालेंगे, और ये नई बेयरिंग आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाएगी, और इसका नंबर है 6202। ओके, तो इसको लगाएंगे। लगाने के लिए इसका पर यहाँ पर बराबर बैठाएंगे और इसको हथौड़े से आराम से इसको बैठा लेंगे। ओके, क्लियर, और इसको यहाँ पर बॉडी में बैठाएंगे। तो इसको भी यहाँ पर सेंटर में रखेंगे और सॉफ्ट के ऊपर से इसको हल्का हल्का
ऊपर से इसको बैठा देंगे इस तरह से बराबर, बिल्कुल फ्री, कोई साउंड नहीं, कोई आवाज़ नहीं। क्लियर। अब इसको इंस्टॉल करते हैं तो ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले ये सॉफ्ट को पीछे से, जो वायर है इसको पीछे रखेंगे और सॉफ्ट जो निकला है वो आगे रखेंगे। तो इस वायर को यहाँ से होल से निकालेंगे और यहाँ ऊपर वाला और अंदर वाला दोनों प्लेट इस तरह से बराबर बैठा लेंगे। और इसमें जो बोल्ट यहाँ पे लंबे लंबे खोले थे 4 पीस, ये चारों को फंसा के अच्छी से और इसको हल्का हल्का बैठा दीजिएगा, ये बैठ जाएगा। और सारे स्क्रू को लगा के जो बोल्ट है बड़े बड़े इसमें नट फंसा के और इसको ऐसे टाइट करना है दोस्तों। ये थोड़ा थोड़ा इसको टाइट करना है, घुमाना है, चारों को ऐसे घुमाइएगा और लास्ट तक इसको टाइट करिएगा तो आपका मोटर फ्री हो जाएगा। अगर नहीं फ्री होगा तो यहाँ पर आपको दिखाते हैं। तो पहले इसको इस तरह से चारों को टाइट कर लीजिएगा बराबर बराबर। अभी थोड़ा ये पकड़ रहा है तो हथौड़ी से इसको आगे या पीछे से इसको बॉडी पर इसको थोड़ा सा पीटेंगे तो कहीं पकड़ बनी रहेगी, वो छोड़ देगी। देख रहे बिल्कुल फ्री हो गया। क्लियर। अब इसका कनेक्शन की बारी है, तो कनेक्शन ध्यान से देखिएगा और सारे बोल्ट को यहाँ पर अच्छे से टाइट कर लीजिएगा। क्लियर। ये फुल टाइट हो गया। इससे पहले हम ये कॉमन वाला वायर इसमें कनेक्ट करेंगे जिस पर टेप लगाए थे। तो यहाँ पर जो हमारा टेप वाला वायर है और एक लीड वाला वायर है, इसको यहाँ पर आपस में एक साथ इसको मड़ देंगे। यहाँ पर आपको दिखाते हैं, ये टेप वाला और एक मेन पावर वाला इसमें आपस में कनेक्ट कर देंगे, अच्छे से मड़ देंगे और मड़ के यहाँ पर टेप लगा देंगे ताकि कोई दिक्कत ना हो। तो इस तरह से टेप कर लीजिएगा वायर में। ओके। और दूसरा वायर हमारा जो काला वाला है और एक मेन लीड वाला और एक कैपेसिटर वाला, ये तीनों आपस में एक साथ इसको मड़ देंगे और इस पर भी यहाँ पर टेप कर देंगे ताकि कोई दिक्कत ना हो, इस तरह से। ओके। और एक कैपेसिटर का वायर और एक मोटर का वायर, ये लास्ट वाला, इसको भी अच्छी से मड़ के इसको भी टेप कर देंगे। ये बनकर रेडी हो गया। अब आपको इसको टेस्ट करके दिखाते हैं। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको बराबर मिलती रहे और आपका काम बिल्कुल आसानी से सिंपल तरीके से घर पे बन जाए। ओके। यहाँ से मेन पावर कनेक्ट करेंगे और इसकी रनिंग देखेंगे। देख रहे हैं दोस्तों, बिल्कुल साउंड गायब, कोई आवाज़ नहीं, मस्त चल रहा है। और इस तरह से दोस्तों अगर आपका कूलर बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, दिक्कत कर रहा है, तो उसको चेंज कर लीजिएगा तो आपका लंबा पैसा बच जाएगा। वरना रात में अचानक रुकेगा तो ये मोटर जल जाएगी। ओके। यहाँ पर जो हमारा सॉफ्ट है इस पर टिप लगा के दिखाते हैं ताकि आपको सही मालूम हो। तो यहाँ पर सॉफ्ट टिप लगा देंगे ताकि जो हमारी रनिंग करे आसानी से दिखे। यहाँ पर देखें तो यहाँ पर ऑन करेंगे, देख रहे हैं दोस्तों काफ़ी मस्त रनिंग है। ओके दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।